हेलो। आई लव यू। हम्म? आई लव यू। जब से आपको देखा है नींदें गायब है। इतने प्यारे क्यों आप? क्यों? अभी आ जाओ ना मेरे पास प्लीज। यादू आ रहा है। इस तरह की कॉल अगर आपके मोबाइल पे आती हैं तो उसकी शिकायत आज ही करें राष्ट्रीय शिकायत केंद्र पर। हमारा नंबर 92924242। इस तरह की कॉल से बचें और एक अच्छे नागरिक बने।